हेलो एवरीवन, मेरा नाम आकांक्षा है। मैं कई दफ़ा आई हूँ, यहाँ पहली बार आई हूँ, बहुत दिनों बाद आ रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। ये माहौल कुछ ऐसा है जो आपको कहीं और नहीं मिलता। आपको अपने जैसे लोग मिलते हैं, आपको लगता है कि कॉन्फिडेंस जो कहीं और था शायद लौट के आ रहा है। तो एक रिसेंटली लिखी थी, एक कहानी सुनेंगे आप? लिखी थी कि एक ये बात महज एक लड़की की है। ये बात महज एक लड़की की है, आप चाहे तो बात बदल सकते हैं। ये बात महज एक लड़की की है, आप चाहे तो बात बदल सकते हैं। अंत इसका जाना पहचाना है, आसानी से ढल सकते हैं। अपने गांव को परियों का देश समझती थी। अपने गांव को परियों का देश समझती थी, फूलों से करती थी बातें। अपने गांव को परियों का देश समझती थी, फूलों से करती थी बातें, इंसानों से झिझकती थी। बेहिसाब खूबसूरत वादियां थीं, बेहिसाब खूबसूरत वादियां थीं, पर उसकी नजर बस एक गुलाब पर टिकती है। बेहिसाब खूबसूरत वादियां हैं, पर उसकी नजर बस एक गुलाब पर टिकती है। शांत हो जाती है मिलकर, कहती है वह उसे अपनी परछाई सी लगती है। एक रोज सुना कि परदेसियों का हुजूम वादियों में घूमने आया है। एक रोज सुना कि परदेसियों का हुजूम वादियों में घूमने आया है। बादल थे काले और हवाएं भी सर्द हैं, लगता है मौसम ने नया ढंग अपनाया है। एक उसी रोज एक उसकी मुलाकात एक शख्स से हुई। उसी रोज उसकी मुलाकात एक शख्स से हुई। चेहरे पर रौनक यूं बढ़ी जैसे उसकी सादगी को श्रृंगार मिल गया हो। उसी रोज उसकी मुलाकात एक शख्स से हुई और चेहरे पर रौनक यूं बढ़ी जैसे उसकी सादगी को श्रृंगार मिल गया हो। जिंदगी अचानक उसे अकेलेपन का एहसास दिला रही थी, शायद उसके हफ्तों को इतवार मिल गया हो। वो ढूंढती बहाने मुलाकात के वो ढूंढती बहाने मुलाकात के उसने लोगों से झिझकना बंद कर दिया है। वो ढूंढती बहाने मुलाकात के उसने लोगों से झिझकना बंद कर दिया है। वो फूल अब भी उसकी राह देख रहे थे। वो फूल अब भी उस राह देख रहे थे, पर उसने उस ओर थिरकना बंद कर दिया है। वादियों में मौसम के बिगड़ने का शोर उठा। वादियों में मौसम के बिगड़ने का शोर उठा। परदेसियों के लौटने का वक्त आ गया था। ये तो ठीक नहीं है, इसे बदलना होगा। बरसों बाद कोई उसे भा गया था। उसकी मोहब्बत ने जिद की शक्ल ले ली थी। उसकी मोहब्बत ने जिद की शक्ल ले ली थी। उसने अपनी मासूमियत को पीछे छोड़ दिया। उसकी मोहब्बत ने जिद की शक्ल ले ली थी। उसने अपनी मासूमियत को पीछे छोड़ दिया। उसका वजूद उसकी परछाई से अलग हो गया, जब वो गुलाब उसने एक अनजान के लिए तोड़ दिया। बेहिसाब बारिश और बिजलियां थीं। बेहिसाब बारिश और बिजलियां थीं। जब तक वो पहुंची उसका विश्वास बिखर चुका था। उसके गुलाब ने मुरझाकर वहीं दम तोड़ दिया। कोई इंतजार में नहीं था, हुजूम निकल चुका था। तभी मौसम साफ हुआ। तभी मौसम साफ हुआ, पर सूरज की पहली किरण तो उसकी आंखों में पड़ रहे सैलाब पर गिरनी चाहिए थी। तभी मौसम साफ हुआ, पर सूरज की पहली किरण तो उसकी आंखों में पड़ रहे सैलाब पर गिरनी चाहिए थी। अपनी नादानी और मुरझाए व्यक्तित्व पर हंस पड़ी वो कहती है कि जब बिजली गिरी तो गुलाब पर गिरनी चाहिए थी। एक मेरा बहुत फेवरेट है, मैं जहाँ जाती हूँ वहाँ सुनाती हूँ। मुझे लगता है कि आपको कुछ होता है ना जो बहुत पर्सनल लगता है, ये एक ऐसी पोएट्री है जो मुझे बहुत पर्सनल लगती है। तो इसका क्योंकि ये मैंने लड़कों पे लिखी थी और मेरे जीवन में मेरे भाइयों मेरे दोस्तों का बहुत बड़ा महत्व है। तो ये मैंने उनसे सीखा था, उन पे लिखा था। टाइटल है कि तुम संभाल लोगे। तो लाइन है कि आंखों में आंसू भरे हैं, आंखों में आंसू भरे हैं और कहते हो सब ठीक है। आंखों में आंसू भरे हैं और कहते हो सब ठीक है। मेरे सवालों को नजरअंदाज कर देना तुम्हारा भी अजीब है। माँ कुछ दिनों से बीमार हैं। माँ कुछ दिनों से बीमार हैं और बहन से भी बेवजह झड़प हो गई। एक पल मिला था आराम के लिए, तो याद दिला दी जिम्मेदारियां पापा ने, और आंखों की नींद फिर खो गई। घड़ी की सुइयां बन चुके हैं दोस्त भी। घड़ी की सुइयां बन चुके हैं दोस्त भी। एक बार मिले और अलग हो गए। दिल करता है कि तोड़ दूं घड़ी और थाम लूं वक्त ही, मगर जिंदगी ने जब जोड़ा उन्हें वो फिर उन कांटों के बीच खो गए। मुश्किलों की इस लड़ी में एक इम्तिहान और जुड़ जाता है। मुश्किलों की इस लड़ी में एक इम्तिहान और जुड़ जाता है। जिस चेहरे पर मरते थे आज बेरुखी से नजरअंदाज करके वो भी मुड़ जाता है। मोहब्बत से दूरी चाहे चार घर की हो या मीलों की, मोहब्बत से दूरी चाहे चार घर की हो या मीलों की,
कोशिशों में तो कभी कोई कमी नहीं थी, तुम ज़रा लड़खड़ाए और वहीं रुक गए। अरे! मोड़ आने का मतलब ये तो नहीं कि आगे सड़क बनी नहीं थी। तुम पर बेहद थैंक यू। तुम पर बेहद भरोसा और उम्मीद है सभी को। तुम पर बेहद भरोसा और उम्मीद है सभी को, इसे बोझ मत समझना। तुम पर बेहद भरोसा और उम्मीद है सभी को, इसे बोझ मत समझना। तुम्हारी हर भूल चूक वो माफ कर देंगे। माँ बाप की खामोशी को उनकी परवरिश का अफसोस मत समझना। जो जिंदगी के किसी मोड़ पर तुम्हें असीम दर्द का एहसास हो, उसे जिंदगी भर की निराशा मत समझना। हाँ, बहुत सिखाया होगा तुम्हें सबने, मगर हमेशा अजेय, बलवान और सख्त होने को कभी मर्द होने की परिभाषा मत समझना। तो अब जो कोई पूछे हाल तुम्हारा, ज्यादा सोचना मत, बस मुस्कुरा कर देखना। अब जो कोई पूछे हाल तुम्हारा, ज्यादा सोचना मत, बस मुस्कुरा कर देखना। जो कहोगे उनसे कि मैं संभाल लूंगा, कोशिश करना इस बार नजरें मिला कर देखना। थैंक यू सो मच।